तो फ्रेंड आपके पास किसी भी आईसी का एम्पलीफायर है तो आपको उसमें हमेशा कभी ना कभी एक दिक्कत जरूर देखने को मिलेगा कि आपका आउटपुट में क्लियर ऑडियो नहीं आ रहा है, आवाज़ फट रहा है। तो इस कंडीशन में बहुत से लोग क्या करते हैं कि ट्रांसफार्मर ज़्यादा एम्पियर लगाते हैं, इस टोन को चेंज करते हैं, फिर भी उनका जो आवाज़ है क्लियर नहीं आता है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताइए कि आपको क्या क्या चेक करना चाहिए और कैसे आप अपने एम्पलीफायर का आवाज़ फटने का समस्या ठीक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं इसके सभी पेज को खोल लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कि आपको क्या क्या चेक करना है। फ्रेंड्स आपको सभी चीज़ को चेक करने का जरूरत नहीं है। जो नए नए लोग होते हैं उनको क्या करना पड़ता है, सभी चीज़ को चेक करना पड़ता है। सप्लाई, टोन, आपका कितना एम्पियर का ट्रांसफार्मर है, क्या है, सबको आपको चेक करना पड़ता है। लेकिन मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक बताऊंगा जिससे आप बहुत जल्दी और बहुत आसानी से आवाज़ फटने का समस्या ठीक कर सकते हैं। तो इसके सभी पेज को आपको सबसे पहले खोलना, जो भी आपका एम्पलीफायर है या होम थिएटर, ये दोनों चीज़ पे अप्लाई है, चाहे आपका एम्पलीफायर हो या होम थिएटर। तो पहले फ्रेंड सबसे पहले मैं इसका लाइन को ऑन कर देता हूँ। तो देख सकते हैं चल गया और ये चल गया, इसका टकरा रहा है पंखी। अब सबसे पहले आपको क्या चेक करना है कि ट्रांसफार्मर से जो आउटपुट वोल्ट आ रहा है वो कितना है। तो आपको मल्टीमीटर को एसी वोल्ट लगाना है। और फ्रेंड एक चीज़ जो बहुत से लोगों को डाउट अभी तक है कि आपका ट्रांसफार्मर डीसी वोल्ट निकालता है, लेकिन फ्रेंड आपका ट्रांसफार्मर कभी भी डीसी वोल्ट नहीं निकालता है, वो हमेशा एसी वोल्ट निकालता है। बाद में उसको डायोड की मदद से डीसी में कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो सबसे पहले आपको डायोड पे वोल्ट चेक करना है जो एसी वोल्ट है। तो कितना वोल्ट यहाँ आ रहा है, एक मिनट। तो इसको मैं 20 वोल्ट पे कर लेता हूँ और चेक करते हैं। तो फ्रेंड देखिए 13.8 वोल्ट आ रहा है। अब आपको अपने मल्टीमीटर को डीसी 20 वोल्ट लगाना है और इसका वोल्टेज चेक करना है। फ्रेंड ये जो वोल्ट है कम से कम 2 से 3 वोल्ट ऊपर होना चाहिए, क्योंकि आपका आउटपुट में कैपेसिटर लगल है तो ये वोल्टेज को हल्का ऊपर करता है। तो चलिए चेक करते हैं। तो फ्रेंड देखिए 15 वोल्ट अप्रॉक्स आ रहा है, जो बिल्कुल ठीक है। अब फ्रेंड कभी कभी क्या होता है कि आप इनपुट में 13 वोल्ट देते हैं, आउटपुट में भी 13 वोल्ट देता है, तो गलत होता है, क्योंकि उस कंडीशन में आपका कैपिटल काम नहीं करता है, क्योंकि इसका मियप खत्म हो आता है और आपका कैपिटल काम नहीं करेगा तो आपका जो आवाज़ है हमेशा फटेगा। तो आपको अगर वोल्टेज कम लग रहा है तो आपको एक कैपिटल को चेंज करना है। अब फ्रेंड कभी कभी क्या होता है कि आपका वोल्टेज भी ऑफ है फिर भी आपका जो आवाज़ है वो फट रहा है। तो कंडीशन में आपको क्या चेक करना है, आपको अपने एम्पलीफायर को मोबाइल से कनेक्ट करके कोई भी हेवी सॉन्ग प्ले करना है, आवाज़ को फुल कर लेना, फुल या 20 में कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ डीसी वोल्ट चेक करना है। जैसे यहाँ पे कितना वोल्ट आ रहा है, 15 वोल्ट आ रहा है, तो फुल या हाफ पे करने पे 1 या 1.5 वोल्ट डाउन होना चाहिए। उससे ज़्यादा होता है 13 वोल्ट 12 वोल्ट हो जाता है तो भी आपका कैपिटल सिर्फ फेक वोल्ट जनरेट कर रहा है, इसका पावर ख़त्म हो चुका है। तो आपको कैपिटल चेंज करना, आपका ठीक हो जाएगा। और फ्रेंड उससे पहले आपको ट्रांसफार्मर देखना है कि ट्रांसफार्मर ठीक एम्पियर का है या नहीं। और से फ्रेंड अगर आपका ट्रांसफार्मर कम एम्पियर का होगा तो भी आपका आवाज़ फटेगा। और आपको सभी टोन को भी चेक करना है, लेकिन ये सब चेक करने से पहले आपको ये वोल्टेज चेक करना है, क्योंकि ज़्यादातर कंडीशन में ये वोल्ट कम हुआ था कैपिटल का मियप खत्म होने की वजह से, तो आपका आवाज़ फटता है। अब फ्रेंड कभी कभी ऐसा भी होता है कि आपका जो वोल्टेज सेक्शन है बिल्कुल ठीक होता है, ओके होता है, फिर भी आपका आवाज़ फटता है। तो कंडीशन में आपको क्या चेक करना है, तो फ्रेंड यहाँ जो आपको छोटे छोटे कैपिटल दिख रहे हैं इनका भी आपको मियप चेक करना है कि ये सब वीक तो नहीं ना हो गया है। कभी कभी 10-15% केस में ये सब कैपिटल वीक होने के वजह से आपका आवाज़ फटता है। इसके बाद भी आपका आवाज़ फट रहा है तो आपको ये सब राइटिंग को चेक करना है, कोई अपने जगह से डिसोल्डिंग तो नहीं ना हो गया है या गल के हट तो नहीं गया है। अगर कोई राइटिंग ख़राब हुआ है तो आपको उसको रिप्लेस करना। आपका जो आवाज़ फटने का समस्या है 101% ठीक हो ही जाएगा। तो फ्रेंड आपको बस इतना ही करना होता है, बस इतना आप कर लेते तो आपका जो आवाज़ फटने का समस्या है 100% ठीक हो जाएगा। तो फ्रेंड अगर आपको एक छोटी सी जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।